गाइस ये है बोट का नया स्मार्ट वॉच बोट वेब कॉलिंग। चलिए इसकी फीचर्स की बात कर लेते हैं। इसमें आपको 1.69 इंचेस का HD डिस्प्ले मिलेगा जो 2.5D कर्व के साथ आता है। इसमें आपको 550 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलेगा। यह वॉच काफ़ी हल्का है, इसका वेट मात्र 45 ग्राम्स है। इस वॉच में आपको ब्लूटूथ कॉलिंग और 150 से ज़्यादा वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे और यह वॉच काफ़ी लाइट वेट है। यह वॉच IP68 वाटर रेजिस्टेंस के साथ आता है, मतलब यह स्वीट प्रूफ वाटर प्रूफ भी है। इससे आप इंडोर और आउटडोर दोनों यूज कर सकते हैं। इसमें आपको ब्लड रेटिंग, हार्ट रेट, ब्रीथिंग जैसे फीचर्स देखने को मिल जाता है।